कैसा लगा आप लोग को हमारी प्रॉपर्टी, हमारा स्टाफ, हमारी सर्विसेज? बहुत अच्छा था, नेचुरल है एकदम, बहुत अच्छा है, खाना बहुत अच्छा है, और जो भी आप लोगों का स्टाफ है बहुत ही हम्बल है। वी आर रियली हैप्पी एंड से प्राउडली प्लीज़ कम हियर एंड एंजॉय। थैंक यू सर। मैम? कुछ भी नहीं है वर्ड्स कहने के लिए, स्पीचलेस हैं। बहुत ही मज़ा आया, बहुत ही इन्जॉय था, और प्लानिंग कर रहे हैं कि आफ्टर 2 मंथ हम अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे आएँ। सो प्लीज़ थैंक यू वेरी मच। ऐसे ही आप ये जो आपने किया है यहाँ पे, इस मेंटेन किया है, इसको ऐसे ही बरकरार कीजिएगा। थैंक यू मैम। थैंक यू सर।